67 राजरानी सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो पटना से चलकर सिमरी बख्तियारपुर के रास्ते सहरसा को जाएगी, प्लेटफॉर्म संख्या 2 पर आ रही है। यात्री बंधु ध्यान दें, 02567 राजरानी सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो पटना से चलकर सिमरी बख्तियारपुर के रास्ते सहरसा को जाएगी, प्लेटफॉर्म संख्या 2 पर आ रही है। यात्री बंधु ध्यान दें, 02567 राजरानी सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो पटना से चलकर सिमरी बख्तियारपुर के रास्ते सहरसा को जाएगी, प्लेटफॉर्म संख्या 2 पर आ रही है। कृपया ध्यान दीजिए, पटना से आने वाली बख्तियारपुर के रास्ते सहरसा को जाने वाली गाड़ी संख्या 2568 राजरानी सुपरफास्ट स्पेशल प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर आ रही है। May I have your attention please? Train number 02568 राजरानी सुपरफास्ट स्पेशल from Patna to Saharsa via Bkhtiarpur is arriving on platform number 2. कृपया ध्यान दीजिए, पटना से आने वाली बख्तियारपुर के रास्ते सहरसा को जाने वाली गाड़ी संख्या 2568 राजरानी सुपरफास्ट स्पेशल प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर आ रही है। May I have your attention please? Train number 02568 राजरानी सुपरफास्ट स्पेशल from Patna to Saharsa via Bkhtiarpur is arriving on platform number 2. कृपया ध्यान दीजिए, पटना से आने वाली बख्तियारपुर के रास्ते सहरसा को जाने वाली गाड़ी संख्या 2568 राजरानी सुपरफास्ट स्पेशल प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर आ रही है। May I have your attention please? Train number 02568 राजरानी सुपरफास्ट स्पेशल from Patna to Saharsa via Bkhtiarpur is arriving on platform number 2.